हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं कान बहने का इलाज क्या है। देखिए, जो कान बहता है तो इसमें जो स्राव आता है तो मिडिल ईयर होता है, वहाँ से आता है। कान बहने के प्रमुख कारणों में अगर देखा जाए तो बार बार सर्दी जुकाम का होना, या टांसिल का संक्रमण हो जाता है बार बार, या फिर नाक की एलर्जी का बार बार होना, या फिर बार बार खांसी होते रहना। तो अगर इस तरह से सिम्टम्स पहले से आ रहे हों तो संभावना बनती है कि कान में संक्रमण होगा, और कान में जब संक्रमण होगा तो मिडिल ईयर में स्ट्यूचियन ट्यूब पाई जाती है। वहाँ पे संक्रमण हो जाने से मवाद जैसा मटेरियल निकलने लगता है और उसी को अटोरिया बोलते हैं। और कान से जो स्राव निकलता है वो कई कलर का हो सकता है, सफ़ेद हो सकता है, पीला हो सकता है, या फिर डिफरेंट कलर का हो सकता है, और उसमें से बदबू आती रहती है। तो देखिए, जिनको भी बार बार संक्रमण हो जा रहा है, सर्दी जुकाम, टांसिलाइटिस, नाक की एलर्जी या फिर खांसी का, तो वो लोग सचेत हों, इम्यूनिटी को स्ट्रांग करें। कान के बहने का घरेलू इलाज की अगर बात करें तो घरेलू इलाज इनिशियल स्टेज में बहुत अच्छे से काम करता है। और पहला घरेलू इलाज है, डेली सुबह 1 कप गुनगुने पानी में 1 नींबू निचोड़ कर पिएँ। 1 कप गुनगुना पानी ले लें, उसमें 1 नींबू निचोड़ दें और उसको डेली सुबह पी जाएँ। तो इस तरह से जो संक्रमण है उससे निजात पाई जा सकती है, क्योंकि जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं ना, इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रांग करते हैं। और दूसरा घरेलू उपाय है, प्याज के रस को थोड़ा गर्म करके 4-5 बूंद कान में डालें। कान का बहना साए साए की आवाज़ नहीं आएगी। तो अगर कान बहता है उसके साथ साथ उसमें साए साए जैसी कुछ और आवाज़ भी आती है, तो उसके लिए बहुत अच्छा है प्याज का रस। और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो होम्योपैथी में सुपर दवा हैं जो कान के बहने को आसानी से रोक सकती हैं और पूरी समस्या से समाधान दिलाएंगी। तो पहली दवा है मर्क डलसिस 200 पावर की ले लें। इसको डेली 2 बूंद जीभ पर खाली पेट सुबह डालें। दूसरी दवा है साइलेसिया 200, डेली दोपहर और रात को 2 बूंद जीभ पर। और तीसरी दवा है हीपर सल्फ 30, डेली शाम को 2 बूंद जीभ पर। तो हीपर सल्फ 30 डेली शाम को 2 बूंद जीभ पर। इन 3 दवाओं से और कोई एक घरेलू उपाय करने से आपके जो कान बहने की समस्या है उससे निश्चित निजात मिलेगा। तो देखिए, अगर कान बहना जल्दी से ठीक नहीं होता है तो और दूसरी समस्याएं क्रिएट कर सकता है या कर देता है। तो इसको आसानी से आप किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ले लें और इसको खिलाएं। बहुत जल्दी से कान का बहना ठीक हो जाता है, और समस्या से समाधान अर्ली स्टेज में होना ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि बीमारी बड़ी हो जाती है तो समस्या के समाधान में उतना ज़्यादा इफ़र्ट्स लगता है, पैसा भी बर्बाद होता है। तो आप इस दवा को ज़रूर यूज़ करें और कमेंट बॉक्स में लिखें आप कि किस तरह की वीडियो को आपकी ज़रूरत है या फिर आपकी समस्या क्या है। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी काम की लगी तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें। नीचे जो रेड कलर की बटन दिख रही है, लाल से लिखा है सब्सक्राइब, उसको दबा दें, वो काला हो जाएगा। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी अच्छी लगी। थैंक यू, धन्यवाद।